यह वीडियो टोचन मुकाबले वाला ही है, लेकिन इस वीडियो में कोई नॉर्मल टोचन मुकाबला नहीं होगा। तो आप लोग भी सोच रहे होंगे कि आखिर क्या होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में होगा इंडियन आर्मी की यह ट्रक और जॉन डियर कंपनी की यह मॉन्स्टर ट्रैक्टर के साथ टोचन मुकाबला। हाँ, क्योंकि एक भाई ने कमेंट करके कहा है कि ब्रो कराना है तो कोई धांसू टोचन मुकाबला कराओ ना। तो चलो करा दो मेरी डिमांड पर 4x4 मॉन्स्टर जॉन डियर के साथ इंडियन आर्मी ट्रक का टोचन मुकाबला। तो चलो इन दोनों में टोचन मुकाबला शुरू करते हैं, लेकिन उसे देखने से पहले आज सच में जिसको भी इंडियन आर्मी पसंद है वे सभी लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों आप ही देखो और कमेंट में बताओ कि इंडियन आर्मी की ट्रक जीती या फिर जॉन डियर।